फिर आ गया मैं यह कि मोहम्मद अली हुसैन खान आप लोग को एक नया दवाई जानकारी देने के लिए। वो भी कठिन बीमारी है खांसी का आगे वीडियो में आप लोग को भी बताया। ये नया दवाई है, जैसा खांसते खांसते खून आ जाता है बेचारा खांसी का दवाई खाता है, खांसी कोई काम में नहीं, खांसी ठीक नहीं हो रहा है। इसके लिए दवाई है आपका इमली, पकेला इमली ले लीजिए, कुछ थोड़ा एक कोठरी ले लीजिए, कोठरी में थोड़ा पानी ले लीजिए, उसका अंदर इमली वही पका वाला इमली सब उसमें डालिए, और पानी का साथ उसका जितना सांस है ऊपर वाला जितना पकेला सांस है सब पानी में मिला लीजिए, लेकिन वो गर्म कीजिए, आग में देखो उसको भैल बनाइए, अच्छा से पानी सुखा दीजिए। जब भी गर्म रहेगा 2-3 चम्मच गरम खाते जाइए, दिन में 3-4 टाइम खाइए। जितना बड़ा खांसी हो 1 हफ्ते के अंदर वो खांसी जाएगा तर आएगा नहीं, ये गारंटी है। ये सब आजमाने वाला दवा है, खाइए, आप लोग सुस्त रहिए, ये मेरा दुआ है। अल्लाह आप लोग को शांति दे। फिर मिलेंगे अगला वीडियो लेके, अगला बीमारी का बारे में जानकारी देने के लिए। मैं हकीम मोहम्मद अली हुसैन खान। आप लोग कुछ पूछ सकता है, आप लोग को कोई तकलीफ है, कोई बीमारी में आपको बीमारी नहीं जा रहा है, उसको लिए हम हमारा पास पूछिए, हम जानकारी देगा, ज़रूर ठीक हो जाइएगा इंशाअल्लाह। फिर मिलेंगे अगला वीडियो लेके आप लोग को सामने। खुदा हाफिज़।